अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपना पाकिस्तान यूट्यूब चैनल पर खुश आमदीद। अज दोस्तों वास्ते मैसी फरगूसन 240 मॉडल 2005 जी। टोटल जैनवन ट्रैक्टर, बहुत साफ सुथरा जैनवन टायरां विच है जी, तो फॉर सेल वास्ते दस्तियाब है। अगर किसी दोस्त नूं यह ट्रैक्टर पसंद आ जाता है तो इस ट्रैक्टर के मालक नाल राबते वास्ते वीडियो की डिस्क्रिप्शन इस ट्रैक्टर के मालक का मैं नंबर लिख दाँगा। उत्थों वेख के तो तुसीं इस ट्रैक्टर के मालक नाल राबता करके तो इस ट्रैक्टर नूं परचेज कर सकते हो, इसकी मजीद डिटेल भी लै सकते हो। बाकी जितनी इन्फॉर्मेशन इस ट्रैक्टर की मेरे को है वो तुहाडे नाल मैं शेयर कर देना जी। ट्रैक्टर का मालक का कहना जी कि टोटल जैनवन है, बॉडी वाइज चेसी वाइज, तो जोड़े टायर है ये भी जैनवन कंपनी मिलत वाले है जी, जोड़े जैनवन कंपनी चों लग के आए। तकरीबन 8 ਤੋਂ 10 आने ये टायरां की कंडीशन है, 12 ਤੋਂ 13 आने ये चेसी का रंग आ, तो 12 ਤੋਂ 13 आने ये बॉडी का जोड़ा रंग जैनवन रंग आ। जैनवन ट्रैक्टर आ, बहुत घट यूज़ किया। 5 मॉडल 2005 मॉडल ट्रैक्टर आ। यह तुसीं चेसी का रंग वेख सकते हो, साफ सुथरा तो संभालिया ट्रैक्टर आ। हांडा नक्का इस ट्रैक्टर का बिल्कुल साफ सुथरा जी। गेयर शेयर बेआवाज़ आ जी। इंजन फुल टाइट आ। मालक का कहना क्रिंक मालक ने नहीं दसी, वो तुसीं खुद पुछ सकते हो मालक को राबता करके। यह दी बैक साइड तो तुसीं वेख सकते हो जी, हुक लगी है, लिंकां साफ आ, रंग वालों भी पिछू बिल्कुल साफ सुथरा और अच्छी कंडीशन च रंग आ, तो चंगी कंडीशन का ट्रैक्टर आ, तो सोहनी लुक विच है जी। बाकी दोस्तों यह टायरां की कंडीशन जिहड़ी आ तकरीबन 8 ਤੋਂ 10 आने टोटल जैनवन आ। यह जिहड़े मालक पिछू कंपनी चों टायर आए। बाकी इसदी डिमांड की आपां गल कर लीए तो ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ 'ਚ ਖੜਾ, ਮੰਡੀ ਬਾहुद्दीन ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ 'ਚ ਖੜਾ, ਉੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੇਖਣਾ ਪੈਣਾ ਤੇ ਉੱਥੇ ਹੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਰਚੇਜ਼ ਕਰਨਾ ਪੈਣਾ। ਬਾਕੀ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦੀ ਮਾਲਕ ਡਿਮਾਂਡ ਕਰ ਰਿਹਾ ਉਹ 5 ਲੱਖ ਡਿਮਾਂਡ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਕਮੀ ਪੇਸ਼ੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਆ। ਤੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਪਹੁੰਚਾਤੀ ਜੀ ਕਿ ਟਰੈਕਟਰ ਫਾਰ ਸੇਲ ਆ। ਤੇ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਇਹੀ ਆ ਕਿ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਲਾਈਕ, ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ, ਸ਼ੇਅਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰ ਦਿਓ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਮੁਨਾਸਬ ਕੀਮਤ ਦੇ ਟਰੈਕਟਰ ਅਪਲੋਡ ਕਰਦਾ ਰਹਾਂਗਾ।